जैसे फ्रेंड देख सकते हैं, अशोक लीलैंड का बड़ा दोस्त i4 है। गाड़ी चल गई है 90,000 और हम इस गाड़ी का टाइमिंग बेल्ट रिप्लेस किए हैं। और टाइमिंग बेल्ट का कंडीशन देख सकते हैं 90,000 में कैसा कंडीशन हो जाता है। ये देखिए, ये तो इसको 70 से 80,000 के बीच में टाइमिंग बेल्ट को रिप्लेस कर देना चाहिए। तो ये छोटा सी चीज़ के लिए काफ़ी महंगा नुकसान उठाना पड़ेगा। इंजन पूरा डैमेज हो जाता है। ये रिप्लेस हो गया है। साथ में वाटर पंप भी रिप्लेस करें। वो रिप्लेस हो गया है। बेल्ट पूरा फिट हो गया है, कंप्लीट है जाकर। फाइनल फिटमेंट हो गया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।